दोस्तों, रात को एक घर के बाहर कैमरे में रिकॉर्ड किया गया एक बहुत ही डिस्टर्बिंग मंजर नजर आ रहा है। इसमें देखा जा सकता है कि 3 लोग दरवाजे के बाहर खड़े हैं। इनमें से एक के पास गन भी है, जो कि बहुत ही डरावना है। एक शख्स बार बार कैमरे को छुपाने की कोशिश कर रहा है ताकि वो रिकॉर्ड ना हो पाए। ये लोग घर के अंदर घुसने का प्लान बना रहे हैं और दरवाजे की घंटी भी बजा रहे हैं। खुशकिस्मती से घर का मालिक दरवाजा नहीं खोलता और इस तरह वो महफूज रहता है। ये लोग तो देखने में ही कितने डरावने लग रहे हैं और उनके पास गन्स भी हैं। इससे ये सबक मिलता है कि रात को कभी भी दरवाजा नहीं खोलना चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए।